प्रकृति के जो है अनुपम दृश्य का लाभ उठाएं, इसका लुत्फ उठाएं, मन को आनंदित करें और खूब इसका जो है भरपूर आनंद उठाएं। मेरा दम निकल न जाए तेरे आने की खुशी में, मेरा देखिए दोस्तों, दम निकल न जाए। सारी व्यवस्था है यहाँ, सब कुछ है। चिड़ियों की चहचहाहट से तो मन बहुत खिल उठ गया है, बहुत खुश हो गया है। इतना सुंदर दृश्य। तो दोस्तों बने रहे राजू बागेश्वर के साथ। आपको ऐसी जो है विहंगम दृश्यों का, कुदरत के नज़ारों का प्रत्येक कण आपको दिखाया जाएगा और प्रत्येक कण में प्रभु का निवास है। और इस मार्च और अप्रैल मई जून में आपको एक से बढ़कर पहाड़ों के हम आपको दृश्य दिखाएंगे। हिमालय की